दमनात्मक जंगल के सूरज के नीचे भूमि झुलसी हुई है और जीवन जीवित रहने के लिए संघर्ष कर रहा है। एक शेर जिसके अयाल धूल से धुंधले हो गए हैं, निराशाजनक दृश्य को देखता है जिसके भीतर क्रोध भड़क रहा है। शेर गुस्से से दहाड़ता है, अगर कोई पानी नहीं लाएगा तो मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। एक हिरण जंगल से बेतहाशा दौड़ता है। सूखे तालाब पर पहुंचकर हिरण चिल्लाता है, हमें पानी चाहिए वरना शेर सबको खा जाएगा। एक कछुआ मुस्कुराहट के साथ जवाब देता है, यह आवश्यक नहीं होगा। शेर के इलाके के दिल में एक हिरण एक शेर के पास जाता है, उसे पानी प्रदान करता है। शेर पानी पीता है, स्पष्ट रूप से संतुष्ट, जबकि जंगल सांस रोककर देखता है। शेर ने घोषणा की, तुम बहुत बुद्धिमान हो, अब से तुम मेरे सलाहकार होगे।